अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल नकाबी पीक्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आजकल जैसे हमारा मौसम चल रहा है, सर्दियां आने वाली हैं, तो हमारे यहाँ बच्चे तो बहुत ज़्यादा बीमार हो रहे हैं। स्पेशली उनको नज़ला, ज़ुकाम, खांसी ये तो जा ही नहीं रहा। आज मैं आपके साथ कुछ ऐसे रेमेडीज़ शेयर करूंगी जो आपको डॉक्टर से जाने से पहले ये ज़रूर ट्राई करनी चाहिए अपने बच्चों पर, छोटे बच्चों पर, ठीक है। और ये बहुत इफ़ेक्टिव रेमेडी है, इसका कोई नुकसान नहीं है। देसी टोटके जो होते हैं हमेशा इफ़ेक्टिव होते हैं, उसका कोई नुकसान नहीं होता। तो सबसे पहले ये है कि अगर आपके बच्चे को खांसी है तो आप उसे दिन में 3 दफ़ा या 3 से ज़्यादा भी आप उसे ना अदरक का कहवा बनाकर पिला दें, ठीक है। लहसुन का कहवा बनाकर पिला दें, ठीक है। और लेमन का इस्तेमाल ना करें आप, ठीक है, क्योंकि बच्चे बहुत सेंसिटिव होते हैं। वो इस तरह की चीज़ों पर इफ़ेक्टिव उनके ऊपर होती हैं, पर वो इस तरह की चीज़ें पसंद नहीं करते। तो ये 2 चीज़ें ऐसी हैं कि आप इनका कहवा अब वो कहवा कैसे बनाना है, आप जैसे हम नॉर्मल पत्ती डालते हैं हम पानी में, तो हम नॉर्मल लहसुन डाल लेंगे या नॉर्मल जो है हम जिंजर डाल लेंगे, अदरक डाल लेंगे। और जब वो 3-4 उसे बहुत सारे उबाल भी आ जाए, लेकिन 3-4 चम्मच बच जाए, फिर आप अपने छोटे बच्चों को पिला सकते हैं, 5 साल से कम उम्र के बच्चों को। और अगर उनको खांसी है, अगर उनको फ्लू भी शुरू हुआ है साथ में और उन्हें खांसी भी है, तो आप उन्हें देसी शहद, ये डब्बे वाली शहद नहीं जो हम बाज़ारों में मिलती है, बिल्कुल नहीं, देसी शहद आप लें, कहीं से पता करें, आपको मिल जाएगी कहीं ना कहीं से, वो ले लें। उससे नीम गर्म पानी में मिक्स करके 1 चम्मच और 2 चम्मच पानी हो आपका, वो बच्चे को पिलाएं। कितने टाइम? 3 टाइम पिलाएं उसे, ठीक है, ताकि बच्चे का जो गला है वो बिल्कुल भी ख़राब ना हो, ठीक है। उससे ये होगा कि उसकी ख़राश ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। और इसके साथ साथ जो है आप बच्चे को खाने में जो है घी वाली चीज़ें बिल्कुल बंद कर दें, ठीक है। और आप यही कहवे उसे दे कर ना आप 1 दिन में उसे ठीक कर ही लेंगे। लेकिन फिर भी अगर आपका बच्चा बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो जाता है कि आप उसकी खांसी बिल्कुल बर्दाश्त से बाहर है, तो फिर आप उसे डॉक्टर के पास ले जाएं। वरना ये 3 रेमेडीज़ ऐसी रेमेडीज़ हैं जो आप घर में भी कर लेना, तो बच्चे माशाल्लाह बिल्कुल, उनका इम्यून सिस्टम इतना स्ट्रॉन्ग होता है कि वो ये सब चीज़ें उन पर इफ़ेक्ट ही नहीं करती और वो ये सब चीज़ों से रिकवर हो जाते हैं। हम भागते हैं डॉक्टर्स के पास, तो डॉक्टर से बेहतर ये है कि आप घर में रखे हुए कहवे, सब्ज़ियाँ, इनमें जो है बच्चों को अच्छा। और एक और भी है कि अगर आप उसे यखनी पिलाएं तो वो भी बेस्ट है, ठीक है। इससे ये होगा, उसका गला ठीक हो जाएगा और बच्चा जो है रिकवरी की तरफ आ जाएगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए, लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।